everyone, once again welcome back to my channel. It's me Priyanka Saini, and I know it's been a while since I uploaded any video. Actually, I was busy with some family stuff, so I didn't get time to make any video, but now as today I have time, so I'm making this video for you guys. So the today's video all about requirements for cabin crew. तो आज का जो हमारा वीडियो है वो cabin crew requirements के बारे में है. It's not about कि आप cabin crew interview के लिए क्या prepare करके जाए. It's about कि अगर आपको cabin crew बनना है तो आपको पहले किन बातों का पता होना चाहिए, आपको किन बातों की knowledge होनी चाहिए. And also ये कुछ कैबिन क्रू इंटरव्यू से मिलता जुलता भी है. अगर आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए, प्लस इंटरव्यू में आपको ये चीज़ें हेल्प करेगी. सो द फर्स्ट पॉइंट इज डॉक्यूमेंटेशन, और आई कैन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर फॉर कैबिन क्रू. एज यू नो, आप किसी भी इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आप सारे जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आपका एड्रेस प्रूफ, आधार कार्ड, पैन कार्ड, एवरीथिंग, 12th मार्कशीट, सर्टिफिकेट्स, आपने कहीं जॉब किया हो, आपको स्कूल कॉलेज में कोई सर्टिफिकेट मिला हो, आप सब कैरी करते हैं. सो यू usually you must have to carry that all documents. Plus for cabin crew you need to carry your passport. अगर आपका पासपोर्ट नहीं है तो प्लीज़ go and अपना पासपोर्ट बनवाइए जल्दी से जल्दी, because if you got selected for cabin crew interview for training as well, so after that अगर आप ट्रेनिंग पर जाते हैं तो आपको एयरक्राफ्ट विजिट्स के लिए जाना पड़ता है. उसके लिए आपको AEP चाहिए होता है. दैट वाज ओनली 1 or 2 days का AEP. स्टिल यू रिक्वायर्ड पासपोर्ट फॉर दैट. एंड आफ्टर दैट जब आपका ट्रेनिंग कंप्लीट होता है, आप ग्रेजुएट हो जाते हो क्रू ट्रेनिंग से, आफ्टर दैट आपका जो AEP होता है परमानेंट वाला, उसके लिए आपको पासपोर्ट वेरी नेसेसरी है. सो पासपोर्ट इज़ मस्ट. सो इट्स रियली इम्पॉर्टेंट. सो अगर आप किसी भी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, यू शुड हैव टू कैरी दैट, एंड स्पेशली एविएशन से रिलेटेड. एंड अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो आई वुड सजेस्ट कि अभी आपको अप्लाई कर देना चाहिए, बिकॉज रिसेंटली देयर इज़ नो इंटरव्यू, बट आने वाले टाइम में 3 to 4 months के बाद बहुत सारे इंटरव्यूज आने वाले हैं. बिकॉज ड्यूरिंग द पैंडेमिक देयर आर सो मैनी क्रू हु आर रिजाइनिंग, सम क्रू आर गेटिंग मैरिड, सो ऑब्वियसली बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स आने वाली है. एंड द सेकेंड पॉइंट इज एज. So for both male and female, the age criteria is 25 years below. For example, if you are going for an interview, cabin crew, तो अगर आप स्पेशली cabin crew के लिए जा रहे हैं, ग्राउंड स्टाफ के लिए आई डोंट थिंक सो एज इज मैटर, बट फॉर cabin crew आपका एज 25 below होना चाहिए. देयर आर सम एयरलाइंस they are allowed 26, 27 also, but as in fresher आपका like ग्रेजुएशन के बाद फर्स्ट जॉब है एविएशन इंडस्ट्री में, CC कैबिन क्रू, फ्लाइट अटेंडेंट, और आई कैन से स्टीवर्ड्स के लिए, फ्लाइट स्टीवर्ड के लिए, तो आपका एज जो है वो 25 बिलो होना चाहिए. एंड अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं तो डजेंट मैटर, आपका एज अगर 30+ भी हुआ, they can easily appoint you, but for that you should need to be look fit, fine, and healthy also. And the third point is height. So both for male and female, the height criteria is for female, the height should has to be 150 centimeter, which is I can say 5 feet 2.5 inches. इतना हाइट होना ज़रूरी है. प्लस आपका वेट एटलीस्ट 40 से 50 के बीच में होना चाहिए. एंड फॉर मेल आपका हाइट 170 सेंटीमीटर मिनिमम होना ही चाहिए, जो कि लगभग 5 फुट 7 इंच होता है. एंड आपका वेट 60 to 79 भी होगा तो इट्स फाइन. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, लाइक इफ़ यू नो योर हाइट एंड वेट, प्लीज़ गो ऑन गूगल पे आप BMI कैलकुलेटर टाइप कीजिए, वहाँ पे अपना हाइट डालिए, वेट डालिए, देन यू कैन सी योर रिजल्ट. आपका जो BMI होता है, बिकॉज अगर आप किसी भी एयरलाइन इंटरव्यू के लिए जाते हैं, वहाँ पे आपका BMI काउंट किया जाता है. BMI विच इज़ देयर इज़ अ सर्टन कैलकुलेटर जहाँ पर आपका लाइक एक BMI होता है, हाइट एंड वेट का प्रोपोर्शन होता है वो. सो बॉडी मास, दैट इज कॉल्ड बॉडी मास. सो वो आपका 90 से 22 के बिटवीन ही आना चाहिए. अगर आप उससे कम है, दैट इज स्टिल फाइन. इफ यू आर लाइक 18.9, स्टिल फाइन. बट इफ यू आर 22+1, 22+2, इट्स नॉट फाइन. सो
आपका जो BMI है वो 90 से 22 के बीच में ही आना चाहिए. एंड द अनदर पॉइंट इज दैट क्वालिफिकेशन. सो आई प्रिफर कि बेस्ट आपके लिए तभी है जब आप ग्रेजुएशन करके एयरलाइंस का इंटरव्यू दें. आप देने को 12th की आफ्टर 12th भी दे सकते हैं. आपका 12th अगर कंप्लीटेड हो गया, यू हैव 12th का डिग्री, तो यू कैन गिव द इंटरव्यू एज वेल. बट अगर आपको इंटरनेशनल के लिए भी ट्राई करना है फ्यूचर, अभी आप कोई भी डोमेस्टिक एयरलाइन में जॉब कर रहे हैं एंड इन फ्यूचर यू वांट टू गो फॉर एनी इंटरनेशनल एयरलाइन, सो फॉर दैट यू नीड टू बी ग्रेजुएट. एंड आफ्टर ज्वाइनिंग एविएशन इंडस्ट्री, डोमेस्टिक अगर आप एक बार ज्वाइन कर लेते हैं आफ्टर 12th बेसिस, इट्स रियली हार्ड टू मैनेज the graduation. So I prefer and I would suggest to you guys कि it's better अगर आप अपना graduation करके इस profession में आए. And the another point is that your skin and tattoos. Guys, as you know, this is the aviation industry, and also in aviation industry skin is really must. So your skin has to be really clear. And if you have any visible scars, pimples and any type of acne issues on your face, I would recommend you please go to a really good dermatologist or a skin specialist. Because guys, as I told you earlier, अभी बहुत सारे क्रू ने रिज़ाइन किया है एंड आने वाले टाइम में बहुत सारा अपॉर्चुनिटी आएगा, बहुत सारा इंटरव्यूज़ आएगा. अगर आपको कुछ इश्यूज़ है तो till November, till December, or I can say till next year तक just fix that things. And at least because face है तो वो सब कुछ जाने में, फिक्स होने में, फेस को वापस से रिकवर होने में एटलीस्ट 3 to 4 months लगते हैं. So if you are facing any skincare issue, please go to a good doctor or a dermatologist. And if your skin is fine, I would suggest you to do a good skincare. That would be nice for you if you are doing good skincare. And also if you have a good skin but still you are not doing a good skincare, trust me, अगर आप flying में आते हैं, after flying you are gonna face too many consequences. Because हम इतना फ्लाई करते हैं, हम पूरा मंथ में 70 hours 80 hours ऑन एयर एंड प्रेशराइज्ड एयर में रहते हैं, तो सारा इफेक्ट हमारी स्किन पे पड़ता है. हमारा स्किन ड्राई होने लगता है दिन पे दिन. एंड ऑल्सो अगर आप फ्लाई कर रहे हैं, ट्रस्ट मी, आप बहुत लेस वाटर पियेंगे. बिकॉज एज क्रू व्हाट आई फील कि आई डोंट नो, मैं जब नॉर्मली घर पे होती थी मैं इतना पानी पीती थी, बट फ्लाइंग जब से स्टार्ट किया है आई एम ड्रिंकिंग टू मच लेस वाटर. आई डोंट नो वाई. एंड मेरे SCCs, मेरी क्रू मुझे बोलते हैं पानी पी, बट वो हैबिचुअल हो चुकी हूँ मैं अब. बिकॉज जब हम काम करते रहते हैं हमें ध्यान नहीं रहता कि हमें पानी पीना है, कुछ खाना है. बिकॉज कैबिन में यूजुअली नॉर्मल डेज में बहुत भाग दौड़ होती है, बहुत काम करना होता है एंड जो सेक्टर्स होते हैं वो शॉर्ट होते हैं, कभी कभी लोड्स फुल होते हैं. सो समटाइम्स तो टाइम मिलता ही नहीं है. So it's really important to take care of your skin and drink a lot of water, eat nice vegetables and fruits, and please avoid junk food. And for domestic, if you have tattoo, if you have visible tattoo on your neck, your arm and your wrist and fingers, it's not allowed at all. But if you have tattoo on your hidden areas, it's fine, it's totally fine, they are not bothering about it. And there are some airlines also, 1 or 2 airlines, maybe they allow 1 tattoo on your hand or something like that. And for international, if you have 1 single small tattoo also, hidden area or visible area also, you are not eligible to give the interviews. So it's better to do not make any tattoos if you really want to go for international airlines. And for crew requirements, दिस इज़ अ स्मॉल वीडियो, बिकॉज अगर मैं सारे पॉइंट्स कवर करती तो एक बहुत लंबा वीडियो हो जाता. सो दिस इज़ द फर्स्ट पार्ट. सेकंड पार्ट में हम जो बाकी रिक्वायरमेंट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे. एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो. इफ़ यू लाइक माई वीडियो, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर बाय प्रेसिंग द बेल आइकन. एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. एंड थैंक यू सो मच. बाय बाय. सी यू सून.